सनराइज फॉर माई हाउस। ये पेड़ों के बीच में से झांकता हुआ सन, which I was waiting for such a long time, and see here monkeys are here. ये मॉर्निंग आवर्स में monkeys यहाँ पर रहते हैं। Yeah, this is, it's moving fast और ये बिल्डिंग के पीछे को जा रहा है। या मंकीज बैठे हुए हैं, इनसे मुझे बहुत डर लगता है। माई पैट इज़ विद मी, द लिटिल बेबी इज काम। स्पेशली जो छोटा बच्चा होता है वही शरारत करता है, उसके बाद जो उनकी मम्मी पापा फैमिली होते हैं, जस्ट टू सेव द बेबी they charge on human being, but not usually. If we don't create any problem for them, then they don't do anything. काकू आज ये मॉर्निंग में स्काई और सुबह का टाइम बहुत खूबसूरत होता है। इस समय बर्ड्स जो है उनकी चर्पिंग साउंड सुनाई देती है। दे आस्क्ड अस दैट इवन वी शुड वेक अप एंड स्टार्ट आवर मॉर्निंग जर्नी। अभी सूरज जो है काफ़ी ऊपर तक आता जा रहा है। ये पेड़ों के बीच में से जो दिखाई दे रहा है तेज चमकता हुआ, वो सूरज है। ये देखिए, ये सूरज है। और आज मैंने सोचा था मॉर्निंग में उठकर मैं यहाँ पर आके मॉर्निंग आवर्स को रिकॉर्ड करूँगी। ये सूरज की तीव्र और रोशनी बहुत खूबसूरत लग रहा है इस समय। वाह, ब्यूटीफुल। कितना खूबसूरत रंग जो है वो सूरज के बाहर येलो का बहुत खूबसूरत जो शेड है। दिस इज आई हैव सीन for the first time in my life. My God, beautiful, beautiful.
गोल्डन कलर जो है वो कितना फैलता चला जा रहा है। ये खूबसूरती है नेचर की, जिसको हम लोग एंजॉय नहीं कर पाते हैं क्योंकि हम लोग का रूटीन ऐसा हो चुका है, लेट सोना लेट उठना। तो सुबह की जो फ्रेशनेस है उसको एंजॉय करना चाहिए। प्लीज़ गो टू बेड अर्ली, फिनिश योर वर्क फास्ट so that you can sleep well during night time. मॉर्निंग में ये खूबसूरत समय ज़रूर देखिएगा, और इससे जो सनरेज हम तक पहुंचती है, मॉर्निंग टाइम की जो सनरेज आती हैं, वो हमारी हेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी होती है। इससे ज़्यादा फ़ायदेमंद टाइम और कोई नहीं हो सकता। सूरज की जो किरणें हैं वो एक तो बहुत ठंडी होती हैं, माइल्ड होती हैं, और वो हमारी बॉडी को हील करती हैं। हो सके तो आधा घंटे ज़रूर मॉर्निंग में इस तरह से दें ताकि आपकी हेल्थ अच्छी रहे। और बेसिकली हम लोग जैसे जैसे अब गर्मी आएगी हम लोग एसी में रहना शुरू कर देंगे। हम लोग को एसी से थोड़ा दूर रहना चाहिए क्योंकि हमारा बॉडी जो है वो बहुत सेंसिटिव हो जाती है ओपन एरिया के लिए, और हम अपने उस कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना चाहते। हम सिर्फ एसी के अंदर ही रहना पसंद करते हैं क्योंकि गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है जब हम एसी में रहना शुरू कर देते हैं। कोशिश करें जितना बाहर रहें, मॉर्निंग आवर्स में, इवनिंग आवर्स में, और एक्सरसाइज करें, फ्रेश एयर में एक्सरसाइज करें, वॉक करें, ब्रिस्क वॉक करें। अगर घर से बाहर नहीं जा सकते तो टेरेस पे आकर वॉक कीजिएगा। अगर आप अपने घर में रहते हैं तो टेरेस पे इजीली आ सकते हैं। फ्लैट में रहते हैं, यू कैन गो डाउन इन ओपन एरिया, वहाँ आप घूम सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अंदर वाली साइड में पीला रंग है और बाहर वाली साइड में सैफरॉन कलर आता जा रहा है। ये देख, और इधर काफ़ी गुलाबी रंग पर आ गया, पिंक कलर की शेड में आ गया है। ये देखिए साइड में इसका कलर एकदम गुलाबी गुलाबी है। आई एम रियली एंजॉइंग द टाइम। वाओ, ब्यूटीफुल। ये मंकी बैठा है, मुझे बहुत डर लग रहा है, और इसके साथ इसका बेबी था, वो अभी पता नहीं किधर गया। और ये सन की खूबसूरत फिर वही नज़ारा। आई एम फाइंडिंग इट ब्यूटिफुल। एंड अभी देखिए पीला रंग और भी ज़्यादा फैलता जा रहा है। बेबू नहीं, बेबू रहने दो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आप आ जाओ, कम। मंकी से मुझे बहुत डर लगता है, इसलिए मुझे बार बार अंदर जाना पड़ रहा है। Because from the back it can come closer to me. मुझे एक बार बंदरों ने पकड़ लिया था, और वो भी एक छोटे बंदर के बच्चे ने आके मेरी एड़ी को पकड़ा था। बाकी बंदर जो थे वो उन्होंने फिर अटैक कर दिया था, बट आई वॉज सेव्ड बाय पीपल। मॉर्निंग वॉक के लिए मैं जा रही थी,
अपने पेरेंट्स के साथ। बहुत सुंदर लग रहा है। I feel like sitting for hours together. Wow. वही बाबा रे, मंकी फिर से आ गया रे। आई फील सो स्केयर्ड। अब इसमें पर्पल शेड भी दिखना शुरू हुआ है। सूरज के, सन के बिल्कुल नेक्स्ट कलर पर्पल आ रहा है। यहाँ पर पिंक काफ़ी गहरा पिंक होता गया और ये येलो से पर्पल और इधर लाइट पिंक है। मॉर्निंग में मेरा पेट इसी तरह से घूमता है सारे में, पूरे टेरेस में। उसकी खूब अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। आज का मेरा व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है। बहुत अच्छा लगा मुझे सुबह उठकर, और ये चीज़ तो मैं लाइफ में पहली बार एंजॉय कर रही हूँ। इतना खूबसूरत कलर, क्योंकि टेरेस पे आते थे तो कभी इस तरफ ध्यान नहीं दिया कि वीडियो बनाऊं, फोटोग्राफी करूं। बट आज पर्पसली मैं टेरेस पे आई ये देखने के लिए कि जो सूरज है वो किस वाली साइड से हमारे उगता है। और मुझे आइडिया तो था कि पेड़ों के बीच में से आता है हमारे घर के सामने, लेकिन इतना खूबसूरत दिखाई देता है वो मुझे नहीं पता था। और ये देखिए, ये ट्रेन का ट्रैक है मेरे घर के साथ। (24/7) ट्रेन्स यहाँ से निकलती हैं, मेन ट्रैक है। मनु चले नीचे, मनु आ जाओ बेबी, बेबी चलो
मंकीज से दूर रहो। ये बेबीज जो है ना कटु कर सकते हैं। मनु, बेबू चलो। वो छोटा बेबी है ना, वो मस्ती बना रहा है, उसके मम्मी पापा मारेंगे हमको। छोटा बेबी पेड़ के ऊपर चढ़ गया जामुन के। अब मैं नीचे जाकर चाय बनाऊंगी और अपने पेट को दूध दूंगी। बेबी हम नीचे जा रहे हैं, ठीक है? अच्छा आप हमसे पहले पहले जाओगे? हम जा रहे हैं नानू, हम जा रहे हैं। So I'm going down.